Morning, students, and let us continue with the topic of current electricity. And what we are going to do today is we are going to start with the topic of meter bridge. Good morning, students. So let us continue with the topic of current electricity. And what we are going to do today is we are going to study and complete the topic of Wheatstone bridge along with the sign convention which is being used. And also, guys, two of the questions are being written on the board, so I'll be solving those two questions for you, just to give an idea as in how this the sign convention and the current actually flows in the circuit. Now let's start directly without wasting time the topic of Wheatstone bridge. So please understand, first of all, that Wheatstone bridge is nothing else but is based on the principle of KVL. So whenever somebody says what is Wheatstone bridge, it is based on the principle of Kirchhoff's voltage law. And Kirchhoff's voltage law, of course, was based on the law of conservation of what? Law of conservation of energy. Okay, that energy is conserved, total energy is neither lost during any particular kind of reaction. While the KCL, which was, or sorry, the Kirchhoff's junction law, and that was the law of conservation of charge. The charge is a conserved quantity. Now let's talk about the Kirchhoff's voltage law. First of all, few things before I start this. Please understand that V should be equals to IR. So this is the potential drop, and or you can write it like this: E should be equals to IR, which is the this particular part should always be equals to this, or this minus this should always be equals to what? Zero. Also, guys, remember that in physics, जिस भी आप direction को positive मान रहे हो, उसके opposite direction को आप negative मानोगे. जो sign convention मैं आपको सिखा रहा हूँ, ये बिल्कुल जरूरी नहीं है कि आप उसको मानो. आप चाहो तो उसी के opposite directions भी ले सकते हो. Now let's see how. Let's first of all draw the Wheatstone bridge. So what is this Wheatstone bridge all about? So I'll draw the figure over here and then would derive the equation for you. सबसे पहले गाइस एक सेल लगा होता है, या आप एक बैटरी भी ले सकते हो. सो मैं फिलहाल के लिए एक सेल ले रहा हूँ rather than a battery. यहाँ से करंट की सप्लाई होती है. देन कम्स गाइस देयर आर ब्रांचेस, सो लेट्स मूव इट फॉरवर्ड. ओके, देन देयर इज दिस पर्टिकुलर ब्रांच, देन अ पैरेलल ब्रांच टू दिस, एंड देन देयर इज अ अगेन अ ब्रांच, राइट. देन मैंने यहीं से एक सप्लाई लिया, यहाँ पर किया, भेज दिया. इसके आर्म्स पे रेजिस्टेंस बना देता हूँ. This is the first resistance. Second resistance. Third resistance. Fourth resistance. Okay. Let's now name this. So let's name this particular part as then A. Then comes B, then it is C, then it is D, then it is E point. Okay, this is that cell. तो यहाँ पर मैंने इसको नाम दे दिया है as E1, because यहाँ पर already E आ चुका था, इसलिए तो मैंने यहाँ पर E1 नाम दे दिया. This is for the potential of the cell, and ये E1 volts का है. Battery की capacity या battery का measurement आप हमेशा volts में करते हो, that is potential में. So that is the EMF. यहाँ से जब भी कभी ये सर्किट क्लोज होगा तो यहाँ से करंट फ्लो करना स्टार्ट करेगा. नाउ आप खुद सोचो, जब करंट यहाँ से जाएगा इस डायरेक्शन से, बिकॉज इट विल ऑलवेज स्टार्ट फ्रॉम पॉजिटिव डायरेक्शन एंड एंडिंग टुवर्ड्स अ नेगेटिव डायरेक्शन, यहाँ पर कोई रेजिस्टेंस ही नहीं है, तो अभी भी ये इवन ही है. मतलब ये सेम ही करंट जा रहा है. बट एज सून एज इट इज कम ऑन द जंक्शन बी, जंक्शन बी में आने के बाद में वो क्या हो जाएगा? डिवाइड हो जाएगा इन द टू एरियाज. सो लेट अस सपोज यदि करंट मेरे पास में यहाँ पर आए था, सो इस पर्टिकुलर जगह पर करंट क्या हो जाएगा? यहाँ पर मेरे पास में कुछ करंट जाएगा से I1, जो ऊपर जाएगा, एंड आई डोंट नो वो कितना जाएगा, और जो नीचे जाएगा दैट इज I2. लेट्स नेम दिस रेजिस्टेंस ऑल्सो. तो दिस रेजिस्टेंस विल बी नोन एज P, दिस इज नोन एज Q, दिस इज नोन एज R, एंड दिस इज नोन एज S.
सर आप बुक वाला ही क्यों ले रहे हो, जस्ट टू मेक श्योर दैट व्हेन यू गाइस विल ओपन द बुक यू विल बी एबल टू अंडरस्टैंड. आप कुछ भी ले सकते हो, यहाँ एम एन क्यू आर पी कुछ भी ले सकते हो. जो पी वाला जो आर्म है, मैंने उस पी वाले रेजिस्टेंस के आगे से मैंने एक ब्रांच बनाया है जहाँ पर एक गैल्वेनोमीटर कनेक्टेड है. नाउ गैल्वेनोमीटर इज अ डिवाइस विच इज यूज टू मेजर वेरी स्मॉल अमाउंट्स ऑफ करंट एंड इट विल नॉर्मली गिव अ फुल स्केल डिफ्लेक्शन टू यू. काफ़ी सेंसिटिव होता है बट द ओनली डिसएडवांटेज ये खुद भी रेजिस्टेंस ड्रॉ करता है. तो ये रहा गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस जी. जो रेजिस्टेंस है यहाँ पर लगे हुए हैं वो कुल मिला के 5 रेजिस्टेंस हैं, पी क्यू आर एस. और जो गैल्वेनोमीटर है जी, वो खुद भी एक रेजिस्टेंस की तरह काम करता है बिकॉज इट इज गोइंग टू ड्रॉ द करेंट. ओके, नाउ फर्स्ट ऑफ ऑल वी नीड टू डिराइव द इक्वेशन. बट उसके पहले हम बात करते हैं कि आखिर करंट जा कहाँ से रहा होगा. सी द करंट इज गोइंग टू ट्रेवल राइट फ्रॉम ओवर हियर. यहाँ पर कोई भी रेजिस्टेंस नहीं है तो पोटेंशियल ड्रॉप नहीं होगा. व्हाइल केवीएल सेज व्हाट द सम ऑफ ईएमएफ एंड द पोटेंशियल ड्रॉप अक्रॉस अ क्लोज सर्किट विल ऑलवेज बी इक्वल्स टू व्हाट, जीरो. क्योंकि लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी. सो जितनी एनर्जी यहाँ से जा रही है वो उतनी जाएगी वापस. सो पहला वाला पार्ट देखते हैं. ये यहाँ से जाएगा, करंट डिवाइड हो गया. अब जब भी करंट यहाँ से यहाँ पर जाएगा तो कॉमन सेंस है कुछ करंट ये रेजिस्टेंस भी ड्रॉ करेगा बिकॉज रेजिस्टेंस है. सो इसका मतलब है इस पर्टिकुलर जगह पर जो करंट जा रहा होगा उसको मैंने मान लिया आईजी, गैल्वेनोमीटर करंट, जो भी कुछ यहाँ पर ड्रॉ हो रहा होगा. ये गैल्वेनोमीटर करंट वापस से यहाँ पर आएगा एंड देन ऐसे करके दोबारा से पहुँच जाएगा नीचे. ना अनदर, ये जो I1 वाला पार्ट है, ये I1 यहाँ पर गया. यहाँ पर जाने के बाद में I1 कुछ डिवाइड हो गया तो नीचे गया IG, और यहाँ पर जाएगा वो कितना जाएगा, बचा हुआ कितना बचा हुआ I1 माइनस IG, बिकॉज IG तो कुछ नीचे चला गया तो I1 में से कितना नीचे गया IG. सो I1 माइनस IG यहाँ पे फ्लो कर रहा होगा. सो यदि किसी ने बोला यहाँ पे कितना फ्लो कर रहे हैं, I1 माइनस IG. Got it? तो ये हो चुका I1 माइनस IG. अब बात करते हैं ये I1 माइनस IG दोबारा से यहाँ पर आएगा एंड इधर पे चला गया. नाउ ये जो करंट है I2 जो नीचे वाले आर्म में जा रहा है, ये I2 करंट है. ये I2 वाला पार्ट यहाँ से जा रहा होगा. देखो यहाँ पर IG दोबारा से आ जाएगा तो इस जगह पर ये दोनों के दोनों करंट्स क्या हो जाएंगे, मिल जाएंगे. तो ये करंट कितना बन जाएगा, दैट इज I2 प्लस IG. थिंक अबाउट इट, क्यों I2 यहां से गया, अभी तक अकेला था बट देन ऊपर से IG भी आ रहा है तो I2 एंड IG दोनों के दोनों ऐड होकर के इस पर्टिकुलर जगह से जा रहे होंगे, राइट. अब एक बार खुद सोचो, पहले ऊपर से I1 माइनस IG आ रहा था तो यहां लिख देता हूं I1 माइनस IG ऊपर से इसकी तरफ से आ रहा था और नीचे से कितना जा रहा है यहां से I2 प्लस IG प्लस I2 प्लस IG. थिंक अबाउट इट, क्या कैंसिल हो जाएगा, ये वाला पार्ट कैंसिल. तो इसका मतलब केवल क्या बचेगा, इस पूरे के पूरे जगह पर केवल क्या जा रहा है, I1 प्लस I2. नाउ यू कैन अंडरस्टैंड व्हाई आई वाज टॉकिंग अबाउट द लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी. लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी इसलिए बिकॉज यहां पर आपने क्या भेजा था, I. बट I एक्चुअली में किसके बराबर था, I1 प्लस I2 के बराबर था. देखो I1 प्लस I2 यहां से गया और यहां पर वापस कितना आ रहा है, I1 प्लस I2. दैट मींस लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी. गॉट इट, ओके. अब इसका मतलब है करंट तो इतना ही टोटल जा रहा है तो बीच में फिर पोटेंशियल लॉस क्यों हो रहा है, बिकॉज किसी जगह पर कुछ रेजिस्टेंस ज्यादा है कुछ कम है तो वो भी तो कुछ करंट को कम या ज्यादा में ले रहे होंगे. ओके, अब बढ़ते हैं आगे. अब जब भी कभी आप ऐसे वाले लूप्स के अंदर या ऐसा वाला कोई सर्किट आया होगा और इतना गड़बड़ सा दिख रहा है, सबसे पहले लूप्स बनाना स्टार्ट करो. लूप्स मतलब क्लोज सर्किट. बिल्कुल जरूरी नहीं है जो मैं बना रहा हूँ वो आप बनाओगे. यू कैन चूज एनीथिंग एट ऑल व्हाटएवर यू फील लाइक. सो आई एम टेकिंग माय फर्स्ट लूप एज द लूप 1 और मैं लूप 1 ले रहा हूं कौन सा, बी सी ई बी. क्लोज सर्किट लेना है, जहां से चालू किया था वहीं पर ही वापस आना है. सो बी सी ई बी. ओके, नाउ बी सी ई बी. अब कुछ साइन कन्वेंशन आप सुन लो. साइन कन्वेंशन कैसे लोगे, वेरी सिंपल. जब भी कभी
आप नेगेटिव से पॉजिटिव के तरफ में आपका डायरेक्शन या करंट आपका जा रहा होगा, आप इसको हमेशा ले लेना पॉजिटिव। इट इज नॉट कंपलसरी, यदि आपके बुक्स में दिया है कि आप इसको उल्टा ले लेना तो यू कैन टेक नेगेटिव ऑल्सो, सबके साइन चेंज हो जाएंगे। सो नेगेटिव से जब भी पॉजिटिव की तरफ में जाओगे यू कैन टेक पॉजिटिव, और जब भी कभी आप पॉजिटिव से नेगेटिव की तरफ में करंट को लेके जा रहे होगे यू विल ऑलवेज यूज द टर्म नेगेटिव। ओके, लास्ट, वेन एवर यू आर गोइंग इन द डायरेक्शन ऑफ द करेंट, जब भी आपका लूप का डायरेक्शन भी वही है और करेंट का भी डायरेक्शन वही है, तो यहां पर लिख देता हूं लूप एंड करेंट गोइंग इन द सेम डायरेक्शन ऑलवेज टेक नेगेटिव। बता रहा हूं भी इसका मतलब क्या है, और जब भी कभी लूप एंड करेंट ऑपोजिट डायरेक्शन में जा रहे हो दैट मीन्स पॉजिटिव। बताता हूं कैसे। सबसे पहले आते हैं लूप 1 BCEB। अब अर्जुन की तरह बाकी सबको भूल जाओ, ओनली फोकस ऑन BCEB। सो देयर इज दिस BCE एंड B, सो आई फॉरगॉटन एवरीथिंग। अब जब आप बी से सी के तरफ में जा रहे हो तो केवल BCEB देखना है, तो बी से सी पर क्या आपको दिखाई दे रहा है, आपका जो एरो है करंट का I1 का वो इस डायरेक्शन में जा रहा है, राइट, और आपका ये जो लूप है बी सी आप भी इसी डायरेक्शन में जा रहे हो, तो आप बी से सी पे जा रहे हो और करंट भी यहां से यहां जा रहा है, तो इस रेजिस्टेंस पे पोटेंशियल ड्रॉप कितना होगा, कुछ तो ड्रॉप होगा, कितना होगा। इन द सेम डायरेक्शन टेक माइनस साइन, सो इट विल बी माइनस I1P। ये कहां से आ गया, याद करो V इज इक्वल टू I into R। I मतलब माइनस, I माइनस क्यों लिया, क्योंकि सेम डायरेक्शन में जा रहे हैं -1, और P इज द रेजिस्टेंस, सो -1P। देन B से मैं C पर पहुंच गया, C से अब मैं आ रहा हूं कहां पर, E पर, ये रहा E। अब जब मैं इसके बीच में आऊंगा तो यहां पर एक रेजिस्टेंस है कौन सा, G। आई एम ऑल्सो गोइंग इन द सेम डायरेक्शन एंड करेंट इज ऑल्सो गोइंग इन द सेम डायरेक्शन, दैट मीन्स माइनस IG into G, क्योंकि यहां पर केवल गैल्वेनोमीटर वाला करेंट जा रहा था, ये भी हो गया माइनस साइन बिकॉज बोथ आर ट्रेवलिंग इन द सेम डायरेक्शन। देन ई के बाद में अब आप कहां पर जा रहे हो, प्लस की तरफ में, सो व्हेन यू आर ट्रेवलिंग टुवर्ड्स द पॉजिटिव, अब की बार देखो नीचे एरो कहां पर आ रहा है, दिस I2 इज कमिंग डाउनवर्ड्स। इफ दिस I2 इज कमिंग डाउनवर्ड्स व्हाइल BCEB यू आर गोइंग लाइक दिस, द आंसर विल बी पॉजिटिव। सो प्लस कितना जा रहा है करंट, I2R प्लस I2R should be equals to what? Zero. So that means minus I1P minus I1G plus I2R should be equals to zero. Let us say suppose this becomes my equation number one. Let it be like this. Okay. आगे बढ़ते हैं. Loop number two पर आते हैं. Now what is this loop number two? कोई भी ले सकता हूँ. अभी मैंने ये लेफ्ट हैंड साइड वाला लिया था, अब मैं चाहूँ तो ये राइट हैंड साइड वाला लेता हूँ, बट गाइस कॉमन सेंस है लेफ्ट हैंड एंड राइट हैंड में दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, तो लेट्स टेक अ बिगर लूप। नाउ दिस टाइम व्हिच लूप आई विल बी टेकिंग, आई विल बी टेकिंग BCDEB। मैं जानबूझ के पूरा लूप ले रहा हूँ, वाई, आई नीड टू फॉर्म मल्टीपल इक्वेशंस ताकि कुछ अननोन्स मालूम पड़े, कुछ वैल्यूज आए। सो लूप टू इज BCDEB। ओके, द बी सी डी ई बी वाला लूप ले लेता हूं। इफ यू आर नॉट कंफर्टेबल टेकिंग दैट लूप, नो प्रॉब्लम एट ऑल। व्हाट यू कैन डू इज अभी अपन एक और लूप ले लेंगे, मैं तो अभी केवल आपको डायरेक्शन करके बता रहा हूं। सो BCDEB, और इफ यू वॉन्ट यू कैन टेक BCDEB वाला पार्ट भी ले सकते हो, मतलब दिस इवन वाला भी ले सकते हो। सो लेट्स टेक दिस एंटायर लूप BCDEB। अब बी से मैं सी की तरफ में जाऊंगा, वंस अगेन आई एम गोइंग इन दिस डायरेक्शन एंड करंट इज ऑल्सो गोइंग इन दिस डायरेक्शन, सो कितना आ जाएगा, माइनस I1P। ओके, माइनस I1P। देन कमिंग ऑन टू द पार्ट माइनस I1P के बाद में BCDEB, तो सी से जब मैं डी के तरफ में जाऊंगा तो यहां पर करंट कितना जा रहा है, आई एम ऑल्सो गोइंग इन द सेम डायरेक्शन एंड करंट इज ऑल्सो गोइंग इन द सेम डायरेक्शन, तो यहां पर आ जाएगा माइनस ब्रैकेट
आई वन माइनस आई जी इन टू डी क्यू, वही रेजिस्टेंस था. देन कम्स विच वन, दिस पार्ट. तो ये वाला कितना हो जाएगा, दैट इज नाउ आई एम गोइंग इन दिस डायरेक्शन व्हाइल दिस करंट इज गोइंग इन दिस डायरेक्शन, प्लस. तो प्लस यहां पर आएगा, यहां से कितना जा रहा था करंट, आई टू प्लस आई जी, सो प्लस आई टू प्लस आई जी और इन टू वॉट इज द रेजिस्टेंस एस, करेक्ट. हर एक जगह पर एक ही काम करना है, करंट इंटू रेजिस्टेंस, करंट इंटू रेजिस्टेंस, करंट इंटू रेजिस्टेंस. यहां पर भी आ गया. नाउ कम्स दिस लूप. नाउ व्हेन आई विल बी ट्रैवलिंग ओवर हियर दैट इज इन दिस लूप, तो क्या हो रहा है, ये लूप यहां पर आ रहा है व्हाइल आई एम गोइंग इन दिस डायरेक्शन. सो व्हाट डू यू थिंक, अगेन प्लस आई टू आर y plus i to r because I am traveling from a to b while the current is traveling in this direction. So ye wala part bhi aa chuka aapke paas mein, got it. Ye ho gaya loop number 2. Now if somebody is talking about, let's take loop number 3. Okay, this is just for the part of explanation. Technically main bhi Wheatstone bridge solve nahi kar raha hu, to isi se answer bhi aa jayega Wheatstone bridge ka, but still. लूप थ्री, आपको एग्जाम में केवल कोई भी दो लूप लेने होते हैं, एक विद बैटरी एक विदाउट बैटरी, एंड दैट्स ऑल आंसर आ जाता है. लूप थ्री, लूप थ्री आई एम टेकिंग पर्पसली दिस लूप नाउ जिसमें बैटरी आ रही है. ओके, सो लूप विल बी ए बी ई डी ई वन ए ए बी ई डी even a. okay, let's now see this loop. में a से b पे कोई करंट है ही नहीं, नो प्रॉब्लम, कुछ नहीं करना आपको. b से e पर जब जाओगे तो आप भी सेम डायरेक्शन में जा रहे हो, करंट भी सेम डायरेक्शन में जा रहा है, सो इट विल बी माइनस आई टू इंटू वॉट आर. ये हो गया माइनस आई टू आर. फिर अब आप जा रहे हो इस डायरेक्शन में, करंट भी यहां पर, अब आगे जा रहे हो तो आगे वाले पार्ट में कितना आ रहा है, यू आर ऑल्सो गोइंग इन द सेम डायरेक्शन, करंट इज ऑल्सो गोइंग इन द सेम डायरेक्शन, माइनस ब्रैकेट आई टू प्लस आई जी इन टू एस, यू आर ऑल्सो गोइंग इन द सेम डायरेक्शन, करेंट इज ऑल्सो, नो प्रॉब्लम, यहां से तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है आपको, सेम सेम. नेगेटिव से पॉजिटिव जा रहे हो क्योंकि आप इस डायरेक्शन में जा रहे हो, नेगेटिव टू पॉजिटिव, आंसर विल ऑलवेज बी पॉजिटिव. प्लस इवन, वापस यहां से जाता हूं यहां पर, कुछ भी नहीं है, जीरो. गॉट इट. सो दैट मींस दैट यहां पर मेरे पास में इक्वेशन आ चुका है, माइनस आई वन पी माइनस आई वन जी प्लस आई टू आर इक्वल्स टू जीरो, एंड माइनस आई टू आर माइनस आई टू प्लस आई जी इन टू एस प्लस इवन शुड बी इक्वल्स टू जीरो. नाउ व्हाट विल यू डू, सो लेट्स गिव दिस इक्वेशन एज सेकेंड. Ideally, इन दो इक्वेशन से ही आपका वीटस्टोन ब्रिज हो जाएगा, आपको इस इक्वेशन की जरूरत नहीं पड़ती एग्जाम में, सो यू डोंट नीड टू राइट दिस वन, दिस इज ओनली फॉर द पार्ट ऑफ एक्सप्लेनेशन कि आखिर ये चल क्या रहे हो, क्यों कर रहे हैं ऐसा. ओके, नाउ मैंने ये लूप क्यों लिया, क्योंकि इसके अंदर मेरे पास में आई वन आ रहा है, पी आ रहा है, आई जी आ रहा है, जी आ रहा है, आई टू आ रहा है, आर आ रहा है, राइट. मेरे पास में यहां पर पी आ चुका है, मेरे यहां पर जी आ चुका है, मेरे पास में आर भी आ चुका है. जब मैंने दूसरा वाला लूप लिया तो मेरे पास में यहां पर आर भी आ चुका है, मेरे यहां पर पास में एस भी आ चुका है, और आई जी वाला पार्ट भी है मेरे पास में ऑलरेडी, राइट. नाउ प्लस बैटरी बची थी, बैटरी भी आ चुकी है. नाउ अंडरस्टैंड द वर्ड और द मीनिंग ऑफ द वर्ड बैलेंस्ड वीटस्टोन ब्रिज, बैलेंस्ड Wheatstone bridge. Now, what do you mean by balanced Wheatstone bridge? Now, balanced Wheatstone bridge का मतलब होता है, that means that इस जगह से ये जो आम है यहां से कोई भी करंट नहीं फ्लो करेगा. Now, ये कंडीशन कब होगी आपके हिसाब से? करंट किसी भी जगह पर तब नहीं जाता जब जितना पोटेंशियल यहां होता है उतना ही पोटेंशियल यहां होता है. That means the potential difference between this branch is zero. If the potential difference between this branch is zero, the current will not flow through this. So for a balanced Wheatstone bridge, the IG should be equals to what? Zero. IG should be equals to zero.
सो मैंने आई जी को जीरो मान लिया, केवल कब, जब ये व्हीटस्टोन ब्रिज बैलेंस होगा। बैलेंस मतलब यहां पर करंट जाएगा ही नहीं, तो ये उसकी कंडीशन है। सो नाउ यदि मैंने आई जी इक्वल्स टू जीरो को इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू में डाला, पुट किया, तो क्या आएगा आंसर। सो फॉर इक्वेशन नंबर वन बिकम्स, क्या बन जाएगा आपके पास में, आई जी की जगह पर जीरो, सो दिस इज जीरो। आई टू आर शुड बी इक्वल्स टू, क्योंकि ये तो जीरो हो गया, माइनस आई वन पी को उस तरफ में लेके जा रहा हूं, ये बन जाएगा आई वन पी, और आई वन अपॉन आई टू, आई वन अपॉन आई टू शुड बी इक्वल्स टू वॉट, आर अपॉन पी। दिस इज नाउ माई मॉडिफाइड इक्वेशन नंबर थ्री, गॉट इट। लेट्स नाउ मूव ऑन टू इक्वेशन नंबर फोर। नाउ व्हाट इज इक्वेशन नंबर फोर, लेट्स इक्वेशन नंबर टू में पुट करते हैं आई जी की वैल्यू जीरो। जब ये जीरो हो जाएगा तो यहां पर क्या बचेगा, माइनस आई टू एस। सो लेट्स पुट दिस, ओके, सो इट विल बी माइनस आई टू आर, राइट, दैट इज माइनस आई टू आर, वेयर इज दैट कंडीशन गॉन, या माइनस आई टू आर माइनस आई टू एस प्लस ई वन शुड बी इक्वल्स टू वॉट, जीरो। ये आ चुका मेरे पास में, करेक्ट, दैट इज माइनस आई टू आर माइनस आई टू एस प्लस ई वन शुड बी इक्वल्स टू जीरो, बिकॉज वहां से तो गैल्वेनोमीटर से जा ही नहीं रहा है। लेट अस सपोज दिस बिकम्स माई इक्वेशन नंबर व्हाट, फोर्थ, पुट कर देते हैं। अब ये जो बची हुई जो इक्वेशन है बी सी डी ई बी वाली, इस वाले इक्वेशन के अंदर भी हम पुट करके देखते हैं क्या आता है। तो यहां पर मेरे पास में आ चुका है आई जी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, जीरो, सो इट विल बी माइनस आई वन पी माइनस आई वन क्यू, आई वन क्यू प्लस आई टू एस प्लस आई टू एस प्लस आई टू आर शुड बी इक्वल्स टू जीरो, करेक्ट। सो नाउ आई टू आर शुड बी इक्वल्स टू आई वन पी, ओके आ चुका। नाउ सी दिस गाइस, आपने अभी ऑलरेडी बोला था दैट आई टू आर शुड बी इक्वल्स टू आई वन पी, तो क्या मैं आई टू आर की जगह पर आई वन पी पुट कर सकता हूं। सो लेट्स पुट दिस, तो ये हो जाएगा माइनस आई वन पी माइनस आई वन क्यू प्लस आई टू एस, आई टू आर के जगह पर आई वन पी डाल दिया, आई वन पी। सो ये देखो आई वन पी एंड आई वन पी कैंसिल, सो फाइनली व्हाट विल व्हाट दिस शुड बी इक्वल्स टू, सो दिस इज माइनस आई वन क्यू प्लस आई टू एस शुड बी इक्वल्स टू जीरो, और आई टू एस शुड बी इक्वल्स टू आई वन क्यू, और आई वन अपॉन आई टू, आई वन अपॉन आई टू शुड बी इक्वल्स टू एस बाई क्यू, करेक्ट। ये आ चुका मेरे पास में, बट पहले तो आपने बोला था बाय द वे कि आई वन अपॉन आई टू आर अपॉन पी के बराबर है, और अब बोल रहे हो कि आई वन अपॉन आई टू एस अपॉन क्यू के बराबर है। सो इसका मतलब है दिस एस अपॉन क्यू शुड बी इक्वल्स टू व्हाट, आर अपॉन पी। इफ एस अपॉन क्यू शुड बी इक्वल्स टू आर अपॉन पी, और मैंने इसको रेसिप्रोकल कर दिया, और पी अपॉन आर should be equals to q upon s, that is p upon r should be equals to q upon s, or you can also say it like this, q ko yahan leke aa jao, r ko wahan leke aa jao, or p upon q should be equals to r upon s.
Now, what does this mean, guys? Now, this is known as the balance condition of what? Wheatstone bridge. This simply means that यदि P upon Q का ratio R upon S के ratio के बराबर होगा या P upon R का ratio Q upon S के ratio के equal होगा, in that particular case क्या होगा? The current is not going to travel in this node. Current इस जगह से जाएगा ही नहीं. मतलब आप यहाँ पर कुछ भी लगा दो, करंट यहां पर ट्रेवल नहीं करेगा. आपको गैल्वेनोमीटर की रीडिंग हमेशा जीरो मिलेगी. सो दिस इज द कंडीशन ऑफ व्हाट? द बैलेंस्ड व्हीटस्टोन ब्रिज. लेट्स ट्राई एंड अंडरस्टैंड द नेक्स्ट क्वेश्चन और द क्वेश्चन नंबर टू पर आ जाते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल. ओके, सो गाइस ध्यान रखना द डेरिवेशन. इट्स नॉट कंपल्सरी दैट यू कैन सॉल्व बाय दिस मेथड. आपको जो मेथड अच्छा लगे आप उससे कर लेना. Moral of the story is just remember the sign convention and how the circuit is being shown. Okay. Hi guys. So what I have done is now I have already drawn, I have rubbed this board and I have drawn the second question on the board in a much more bigger format, though it doesn't look like one, but still. ये भी एक Wheatstone bridge है. And now let us practically understand, क्योंकि हर एक बार जरूरी तो है नहीं कि एवरी टाइम व्हेन यू आर गोइंग टू गेट द क्वेश्चन उसमें व्हीटस्टोन ब्रिज बैलेंस्ड ही होगा. व्हीटस्टोन ब्रिज बैलेंस नहीं भी हो सकता है. सो उस कंडीशन में जैसे भी यहाँ पर देखो 100 अपॉन 60, राइट? सो जीरो से जीरो कैंसिल भी किया, सो इट इज गोइंग टू बी 10/6, तो विच इज 5/3 वाला पार्ट आ रहा है. लेकिन यहाँ पर यदि मैं करूँगा तो ये 2:1 आ रहा है. सो दैट मीन्स दैट व्हीटस्टोन ब्रिज इज नॉट बैलेंस्ड. इसका मतलब करंट यहाँ से भी जाएगा. अब कैसे करोगे? इस कंडीशन में सबसे पहले आपने करंट बनाना स्टार्ट किया 10 वोल्ट्स. ये पोटेंशियल है ईएमएफ. करंट यहां पर जा रहा है आई. यहां पे कितना करंट गया? I1. यहां कितना करंट गया? I2, राइट? अगेन इन द सेम डायरेक्शन. फिर यहां पर कितना जाएगा? IG. यहां बचा हुआ कितना जाएगा? I1 - IG. फिर यहां पर करंट I2, यहां पर करंट कितना? ये IG जाकर के भी इसे मिल रहा होगा. सो दिस विल बी I2 + IG. यहां से I2 + IG बाहर आ रहा होगा, करेक्ट? नाउ लेट्स सी. सबसे पहले मैंने एक लूप ले लिया. लेट अस टेक द लूप, द लेफ्ट हैंड साइड वाला लूप, दैट इज BCGHB. BCGHB. Can you locate this graph? BCGHB. मैं पहले इस क्लोज सर्किट को ले रहा हूं. एंड लेट्स नाउ स्टार्ट अप्लाइंग. सो ये मेरा लूप वन है. अब की बार मैं पहले इक्वेशंस बना रहा हूं. सो BCGHB में देखो डायरेक्शन बी से सी की तरफ में, सेम डायरेक्शन में जा रहा है, करंट भी उसी डायरेक्शन में जा रहा है. सो -100 I1, करेक्ट? -100 I1. फिर ये यहां से गया, यहां से नीचे की तरफ में आ रहा है -15 IG, सेम डायरेक्शन -15 IG. देन नीचे की तरफ में आया. अब आपको यहां से यहां जाना है, बट ये डायरेक्शन ऑपोजिट में आ रहा है. सो +60 I2 शुड बी इक्वल्स टू 0, करेक्ट? लेट्स ट्राई टू फॉर्म अ सिंपल इक्वेशन. सो मैंने अभी यहां से कॉमन निकाल दिया 5, 5, 5. तो -5 कॉमन निकालूंगा तो ये कितना बन जाएगा? दैट इज 20 I1 + 3 IG, क्योंकि मैंने 5 कॉमन निकाल के 0 से डिवाइड कर दिया, +5, 12 सा. मैंने माइनस साइन भी लिया हुआ था. सो -12 I2 शुड बी इक्वल्स टू 0. फिर से रिपीट कर रहा हूँ. आई हैव टेकन -5 कॉमन आउटसाइड, सो यहाँ पर आएगा 20 I1. मैंने -5 बाहर ले लिया तो +3 IG. मैंने -5 ले लिया तो -12 I2 शुड बी इक्वल टू 0. एंड दिस इज माय कंडीशन व्हाट? दिस इज माय कंडीशन नंबर 1. ये आ चुका है. नाउ लेट इट बी लाइक दिस. इसको ऐसे ही रहने दो. यहाँ पर I1 है. अब आ जाते हैं नेक्स्ट वाले राइट हैंड साइड वाले लूप पर. सो मैंने लूप ले लिया इस बार. सेकेंड लूप इज CDHGC. CDHGC कोई भी लूप ले सकते हो. सो मैंने ये वाला लूप ले लिया. इस बार देखते हैं सी से डी के तरफ में डायरेक्शन सेम. सो -10 (I1 - IG). ढंग से देखो, उधर से I1 - IG ही नीचे जा रहा था, वो भी हो गया. डी से एच की तरफ में आऊंगा तो करंट इस डायरेक्शन में है. आप ऐसे में जा रहे हो
सो प्लस साइन और कितना आ जाएगा 5 ब्रैकेट आई टू प्लस आई जी, आई टू प्लस आई जी। फिर वापस ऊपर की तरफ में जा रहे हो, करंट ऐसे आ रहे हैं, आप ऊपर जा रहे हो तो माइनस 15 आई जी, करेक्ट माइनस 15 आई जी, सॉरी माइनस नहीं प्लस 15 आई जी, वाई बिकॉज यू आर गोइंग इन दिस डायरेक्शन एंड इट इज गोइंग इन दिस डायरेक्शन, प्लस 15 आई जी should be equals to what, 0. Let's solve this also, so this will become minus 10. बल्कि यहीं से काम करता हूँ मैं, minus 5 को बाहर common निकाल रहा हूँ, so minus 5 को बाहर common निकालूंगा या 5 को common बाहर निकालूंगा तो ये आएगा minus 2 I1 minus IG, 5 को बाहर common निकाला plus I2 plus IG, plus 5 common निकाल दिया तो 3 IG should be equals to what, 0. Let's open the bracket. So ये बन जाएगा minus 2 I1 plus 2 IG plus I2 plus IG plus 3 IG should be equals to what, 0. Like terms को add करना start करते हैं, पहले I1 फिर IG फिर I2, पहले I1 minus 2 I1 कहीं है ही नहीं, so minus 2 I1 फिर IG था तो 2IG plus IG is 3IG, 3IG plus 3IG is 6IG, I2 कहीं पर है, कहीं पर भी नहीं है, plus I2 should be equals to what, 0. So this is my equation number 2, आ गया. Now equation number 3 बनाते हैं, कोई भी एक loop ले लो जहां पर cell भी आएगा, सारे components हो जाएंगे. So B, H, D, E, F, ए बी, थर्ड लूप ले लिया मैंने, थर्ड लूप इज बी एच डी ई एफ, देन कम्स जी, देन कम्स ए, देन कम्स बी. सो दिस इज माई लूप अगेन, थर्ड वाला. लेट्स सॉल्व इट. तो क्या हो जाएगा मेरे पास में इस बार का लूप, बी से स्टार्ट करता हूं, नीचे की तरफ में आ रहे थे हम लोग. सो माइनस 60 I2, माइनस 60 I2 गोइंग इन द सेम डायरेक्शन. बी एच डी, जब मैं एच के तरफ में जाता हूं तो वहां पर भी सेम डायरेक्शन, सो इट विल बी माइनस 5 ब्रैकेट I2 प्लस IG. मालूम है ना माइनस साइन क्यों आया, गोइंग इन द सेम डायरेक्शन. डी से ई वाला पार्ट ऑलरेडी नो प्रॉब्लम आगे के तरफ में, देन ई से एफ, देन आगे तो 10 वोल्ट की बैटरी लगी है, लोअर से अपर की तरफ में जा रहे हैं, इस तरफ से इस तरफ प्लस 10 एंड वापस से यहाँ पर कुछ भी नहीं है, शुड बी इक्वल्स टू व्हाट, 0. लेट्स ओपन दिस वंस अगेन. सो दिस इज गोइंग टू बी माइनस 5, मैंने कॉमन निकाल देता हूँ यहाँ से. सो ये वाला पार्ट आ जाएगा 12 I2, 12 5 65 कॉमन निकाल दिया, माइनस भी कॉमन निकाला है तो यहाँ पर आ जाएगा प्लस I2 प्लस IG. मैंने माइनस 5 कॉमन निकाला है तो माइनस 2 शुड बी इक्वल्स टू 0. व्हाई? बिकॉज माइनस 5 इंटू 2 इज माइनस 10. सो ये भी आ गया. देन 12 I2 प्लस I2 इज 13 I2 प्लस IG माइनस 2 शुड बी इक्वल्स टू व्हाट, 0. सो अब आपके पास में आ चुका है 13 I2 प्लस IG माइनस 2 इक्वल्स टू 0, व्हिच इज योर इक्वेशन नंबर 3. Now, as soon as you have got this equation, अब आप क्या करोगे? Now, यहां से maths वाला part चालू हो जाएगा. Find out the values of this. 13 I2 plus IG minus 2 equals to 0. तो आप IG की value निकाल लो यहां से. या I2 का निकाल देते हैं. क्योंकि हमें ultimately क्या find करना है? Calculate the current through galvanometer. So, we'll find out the value of I2 now. So, यहां पर मेरे पास में आ चुका है. या वैसे I2 का वैल्यू तो यहाँ से भी कहीं से निकाल सकते हैं. सो लेट्स टेक आउट फ्रॉम ये इक्वेशन नंबर 2 से निकाल देता हूँ. फ्रॉम इक्वेशन नंबर 2, इक्वेशन नंबर 2 में क्या हो रहा है, I2 शुड बी इक्वल्स टू दैट इज 6IG, सॉरी 2I1 माइनस 6IG. 2I1 minus 6IG. Did you get this? What am I trying to do?
मैं यहां से किसी भी एक की वैल्यू निकाल रहा हूँ, फिर उस वैल्यू को दोनों इक्वेशन में पुट कर दूंगा, फर्स्ट में और थर्ड में, देन लीनियर इक्वेशन इन टू वेरिएबल बन जाएगा, सॉल्व कर दूंगा, आंसर आ जाएगा। सो I2 शुड बी इक्वल्स टू 2I1 माइनस 6IG। अब इसको फर्स्ट में पुट करता हूँ तो यहाँ पर आ जाएगा 20I1 प्लस 3IG माइनस 12। I2 की जगह पर क्या पुट करूंगा, 2I1 माइनस 6IG, 2I1 माइनस 6IG should be equals to 0. Let's solve it. तो ये आ जाएगा मेरे पास में 20I1 plus 3IG minus 12 into 2 is minus 24I1 minus 12 into minus 6 is plus 72IG should be equals to 0. Now I1 and minus 24I1 will be minus 4I1 माइनस 4I1 एंड प्लस 3IG प्लस 72IG इज प्लस 75IG शुड बी इक्वल टू व्हाट, 0। सो दिस इज नाउ बिकमिंग माय इक्वेशन नंबर 4। ओके, नाउ वापस से इसी वैल्यू को इस पे पुट कर लेते हैं, दैट इज थर्ड के अंदर, तो यहां पर आएगा 13I2। I2 की जगह पर वैल्यू ब्रैकेट 2I1 माइनस 6IG प्लस IG माइनस 2 शुड बी इक्वल्स टू व्हाट, 0। 13 इंटू 2 विल कम एज 26I1 माइनस 78IG प्लस IG माइनस 2 शुड बी इक्वल्स टू 0। तो 26I1 एज इट इज माइनस 78 प्लस IG विल बिकम माइनस 77IG शुड बी इक्वल्स टू 2। दिस इज माय इक्वेशन नंबर 5। नाउ यू कैन सॉल्व दीज लीनियर इक्वेशन एंड देन यू कैन गेट द आंसर। यहां पर इक्वेशन क्या है, माइनस 4I1 प्लस 75IG इक्वल टू 0। यहां पर है 26I1 माइनस 77IG शुड बी इक्वल टू 2। तो सॉल्व इट नाउ बाय लीनियर इक्वेशन, ये एक्स है, ये वाई है, ये एक्स है, ये वाई है, एंड यू कैन गेट द आंसर। ध्यान रखना आपका पूरा फोकस IG पर होना चाहिए, सो यू कैन फाइंड आउट द IG लाइक दिस। सो दिस इज हाउ यू कैन सॉल्व दिस पर्टिकुलर क्वेश्चन। ओके, नाउ सिंस टाइम हैज ऑलरेडी टेकन अ टोल, सो व्हाट वी आर गोइंग टू डू इज वी आर गोइंग टू लीव द क्वेश्चन नंबर 1 लाइक दिस एंड वी आर गोइंग टू कवर अप इन टुमारोज लेक्चर। कल का लेक्चर अगेन बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, बिकॉज कल के लेक्चर में वी आर गोइंग टू स्टडी मीटर ब्रिज एंड पोटेंशियोमीटर। ओके, सी यू गाइस, बाय बाय, चियर एंड रिलैक्स।